क्या आप जानते हैं हमारी धरती का 1/3 हिस्सा जंगलों से ढका है, लेकिन हर सेकंड एक फुटबॉल मैदान जितना जंगल गायब हो रहा है। सोचिए, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तब तक सैकड़ों पेड़ कट चुके होंगे। जंगल हमें न सिर्फ ऑक्सीजन देते हैं बल्कि बारिश, जलवायु और हजारों प्रजातियों की जिंदगी का आधार भी है। वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर अमेज़न जंगल का सिर्फ 20% और नष्ट हुआ तो पूरी धरती का मौसम हमेशा के लिए बदल सकता है। जंगलों में ऐसे ऐसे रहस्यमयी जीव छुपे हैं जिन्हें इंसान ने आज तक देखा भी नहीं है। हर साल करीब 10,000 नई प्रजातियां जंगलों से खोजी जाती हैं। कुछ रिसर्च बताती हैं कि अगर जंगलों का कटाव इसी रफ्तार से चलता रहा तो 2085 तक आधे से ज्यादा वन्य जीव प्रजातियां हमेशा के लिए विलुप्त हो जाएंगी। सोचिए, कैसा होगा एक ऐसी दुनिया में जीना जहां ना पेड़ होंगे ना बारिशें। जंगलों को बचाना अब कोई विकल्प नहीं बल्कि हमारी जिम्मेदारी है। कमेंट में बताइए, आप जंगल बचाने के लिए क्या कर सकते हैं।